अरफात प्लम्बर सर्विस में आप लोग सभी का स्वागत कसम है। से आज फिर से एक नया वीडियो लेके आए हैं। आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखें और प्लीज़ जो नए हैं सब्सक्राइब करें। ये देखिए वॉशिंग मशीन का फ़िल्टर, बहुत किसी का कंप्लेन था भाई वॉशिंग मशीन यूज़ कर रहे हैं और मेरे कपड़ा में प्रॉब्लम हो जा रहा है, चालू है ना। मशीन में हाँ। प्रॉब्लम हो जा रहा है। तो ये है वॉशिंग मशीन के लिए फ़िल्टर जो अपना बहुत पानी का 90% 90 से 70% अपना जो ये होता है ना वो उसको काट देता है। आयरन को अगर बोरिंग पानी है या उसका कुछ कचड़ा है उसको ये रोक लेता है। सबसे ज़्यादा फ़ायदा है कि बढ़िया इससे बढ़िया आपका मशीन में प्रॉब्लम नहीं होगा, मशीन बहुत अच्छा रहेगा, कभी कोई फ़ॉल्ट नहीं होगा मशीन में। तो आप लोग मेरी वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, पूरा वीडियो देखिए और तब देख के समझिएगा किस टाइप से इसको फिटिंग किया जाता है। तो पूरा लास्ट तक